हेलो दोस्तों, आपके लिए चैलेंज है। 3 सेकंड में ढूंढ के निकालो ये किस बर्ड की परछाई है। जिसको देखते ही फटाक से समझ में आ गया वो सब्सक्राइब करके मुझे बता दो। टाइम इज अप। लगता है सभी ने सब्सक्राइब कर दिया है क्योंकि ये परछाई तो इस बर्ड की है। ओके, अब 3 सेकंड में ढूंढ के दिखाओ कि ये बीच वाला परछाई किस बर्ड की है। जिसको देखते ही पता चल गया वो अभी एक लाइक करके मुझे बता दो क्योंकि आपकी आंखें बहुत तेज है। ओके, टाइम इज अप। लगता है बहुत सारे लाइक कर दिया है, पर इसका आंसर तो मैं नहीं बताऊंगा। ये तो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। देखते हैं कितने तेज नजर वाले इसका सही जवाब देते हैं।